ओके, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हर्ट साउंड। ठीक है, तो हर्ट साउंड है क्या एक्चुअली में? क्या होता है कि जो साउंड प्रोडक्शन हो रहा है, ऑल जो वॉल्व्स हैं हर्ट के अंदर, जितने भी वॉल्व्स हैं, ऐसे जनरली मान लो तो कौन कौन से वॉल्व हैं? बाइकस्पिड वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व और सेमीलुनर वॉल्व। दो, एक सेमीलुनर कस्प और एक सेमीलुनर वॉल्व। तो ये जो चार वॉल्व्स हैं, इन चारों वॉल्व्स के क्लोज होने पर ही साउंड प्रोडक्शन होता है ना। और चारों वॉल्व के क्लोज होने पर जो साउंड प्रोडक्शन होता है, उस साउंड को हम लोग कहते क्या है? हर्ट साउंड कहते हैं। और हर्ट साउंड बेसिकली जो होता है वो दो तरह के होते हैं। एक होता है लब साउंड और एक होता है डब साउंड, है ना, लब एंड डब। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं कि हर्ट साउंड होता क्या है। इसका डेफिनेशन मैं कर देता हूँ, है ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं द sound produced by heart, during closure of all valves of the heart, है ना। क्लोजर ऑफ all valves of the heart is called heart sound। इसको कहते हैं हर्ट साउंड। ठीक है ना। अब यहाँ पे बात होती है कि कितने तरह का है। तो इट इज generally two types। कौन कौन होता है? तो ये जो दो तरह के साउंड हैं वो हैं कौन कौन? तो एक जो, ठीक है, आरस हम्म, आरस ये फोन कौन कर रहा है? ये फोन कौन करने लगा भाई? बहुत डिस्टर्ब करता है। ठीक है, लब साउंड, लब लिखते हैं या एल डबल बी लिखते हैं, लब या लब। ठीक है, साउंड। ठीक है, अब ये जो लब साउंड है ये कब प्रोड्यूस हुआ उसको समझना है। ठीक है, लब साउंड है वो कब प्रोड्यूस हुआ, इसका डेफिनेशन क्या हो सकता है उसको थोड़ा समझ लेना है। ठीक है, ध्यान देते हैं, समझते हैं क्या होता है। ये ऐसे कहलाता है, लब साउंड को हम लोग कहते क्या है? सिस्टोलिक साउंड, एंड दिस इज आल्सो कॉल्ड द फर्स्ट साउंड ऑफ द हार्ट, और कह सकते हो S1, है ना। सिस्टोलिक साउंड कह सकते हैं, फर्स्ट साउंड ऑफ द हार्ट कह सकते हैं, या इसको क्या कहते हो? S1 बोलते हैं। ठीक है, अब इसको लिखना है, इस तरह से नोट करना पड़ेगा कि है क्या भाई। ठीक है, तो डेफिनेशन इसका इस तरह से मैं यहाँ नोट कर देता हूँ। इट इज द फर्स्ट साउंड ऑफ द हार्ट, it is the first sound of the heart produced during closure of bicuspid and tricuspid valve, at the time of ventricular
at the time ventricular systole. Okay, क्या हो गया? फर्स्ट साउंड ऑफ द हार्ट है. It is the first sound of the heart produced during closure of bicuspid and tricuspid valve. Bicuspid and tricuspid valve at the time of ventricular systole. तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के समय जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है वो हमारा जो साउंड है हार्ट का वो क्या है? लब साउंड है. ओके, अब इसको समझना आगे है कि इसको और क्या क्या कहते हैं. तो इट इज ऑल्सो known as सिस्टोलिक साउंड, क्योंकि ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल के समय प्रोड्यूस हो रहा है. सिस्टोलिक साउंड और S1, क्या S1 बोलते हैं इसको. सिस्टोलिक साउंड कहते हो या S1 कहते हो. ओके ना, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि इसको हमने सिस्टोलिक साउंड कहा है. इसके अलावा इसका और क्या क्या फीचर हो सकता है ना. इसके और फीचर क्या हो सकते हैं? तो कह सकते हो कैसा होगा? इट इज लाउड. कैसा साउंड है ये? लाउड. Less pitch. लाउड एंड लो पिच है ना. लाउड एंड लो पिच साउंड. लाउड एंड लो पिच साउंड है ये. ठीक है, अगर इसकी फ्रीक्वेंसी की मेजरमेंट करें कि अगर हम इसके फ्रीक्वेंसी को मेजर करते हैं तो क्या होगा, है ना. इट्स फ्रीक्वेंसी है ना, ठीक है. हाँ, तो इट्स फ्रीक्वेंसी its frequency is about 25 to 45 cycles per second. ये जो फ्रीक्वेंसी है ये 25 से लेकर 45 साइकिल तक हो सकता है. अब ये फ्रीक्वेंसी समझ सकते हो कि अगर साउंड प्रोड्यूस हो रहा है तो उसकी फ्रीक्वेंसी भी होगी, है ना. और फ्रीक्वेंसी जितना कम होगा साउंड उतना ही क्या होगा? लो पिच होगा. ठीक है, इसको समझना है. अब इसका ड्यूरेशन क्या है? सोचो इसका ड्यूरेशन क्या है? इट हैज longer duration of about 0.16 सेकेंड. 0.16 सेकेंड ड्यूरेशन को ध्यान रखना है. ड्यूरेशन कितना हो गया? 0.16 सेकेंड हो गया. इसका क्लियर है? तो ये हो गया आपका लब साउंड. फर्स्ट साउंड ऑफ द हार्ट है. सिस्टोलिक साउंड इसको कहते हैं, S1 कहते हैं इसको, है ना. लाउड और लो पिच साउंड है ये, और इसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो 25 to 45 साइकिल्स है. नाउ अगेन सेकेंड साउंड क्या है? सेकेंड साउंड ऑफ द हार्ट डब. डब कहो या डब, ठीक है. डब साउंड. तो इसको कैसे लिखना है इसको नोट करते हैं. इट इज द सेकेंड साउंड ऑफ द हार्ट. It is the second sound of the heart. Second sound of the heart, and produced during simultaneous closure of
सेमी लूनर, है ना, क्लोजर ऑफ सेमी लूनर valve, semilunar valve at the time of ventricular diastole. आई बात समझ में? ठीक है, वेंट्रिकुलर डायस्टॉल के समय पढ़े हो ना? एनी प्रॉब्लम? अब देखो, इट इज ऑल्सो नोन एज, कोई बता सकता है क्या कहोगे? इट इज ऑल्सो नोन एज डायस्टॉलिक साउंड, डायस्टॉलिक और डायस्टॉलिक साउंड और H2, डायस्टॉलिक साउंड और S2, है कि नहीं? अब देखो आगे क्या होगा? इट इज श्रिल। सर चैम्बर का कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन भी इंक्लूड होता है। लो, अब वेंट्रिकल हो रहा है तो वेंट्रिकल दोनों वेंट्रिकल होगा ना, ऑरिकल हो रहा है, ठीक है, ठीक है। वेंट्रिकुलर अगर कॉन्ट्रैक्शन तो उसका ही साउंड है की ना? बात हो रही है, उसका भी साउंड इंक्लूडेड है ना? अरे तुम कौची समझ लिया, उल्टा समझ रहे हो कहा जी? इतना आसान चीज को तुम कॉम्प्लेक्स बना दोगे तो कैसे होगा? तुम कहाँ चल गया, है ना? इट इज ऑल्सो नोन एज डायस्टॉलिक साउंड, और इट इज कैसा होगा ये साउंड? हाई पिच होगा कि लो पिच होगा? कैसा साउंड होगा ये बताइए? कैसा साउंड होगा? लो पिच, हाई पिच। हाँ, ठीक है, तो इट इज श्रिल and high pitched, high pitched sound, हाई पिच साउंड होगा। इसके बाद इट हैज फ्रीक्वेंसी, इसका फ्रीक्वेंसी कितना है? इट हैज फ्रीक्वेंसी इज अबाउट, कितना होगा? इट हैज फ्रीक्वेंसी ऐसे लिख सकते हैं, इट हैज 50 cycles per second फ्रीक्वेंसी। इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो क्या है? 50 साइकिल्स पर सेकेंड है, यानी इसका फ्लक्चुएट कर रहा है 25 to 45, और इसका क्या है? कांस्टेंट है। तो जिसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगा उसका आवाज क्या होगा? हाई पिच हो जाएगा, ठीक है। और ये ध्यान रखना है कि जो हाई पिच साउंड होता है उसका ड्यूरेशन क्या होता है? इट हैज शॉर्टर ड्यूरेशन। सर साइकिल पर सेकंड मतलब हर्ट्ज? बताते हैं। इट हैज शॉर्टर ड्यूरेशन ऑफ अबाउट 0.10 सेकेंड, ठीक है। ये हो गया आपका साउंड, हर्ट साउंड, ठीक है। क्लियर है? चलिए अब हम थोड़ा सा समझते हैं कि ये जो आपका हर्ट साउंड है उसको किस चीज की मदद से आप सुनते हो। तो हम कह सकते हैं द हर्ट साउंड, है ना, द हर्ट साउंड हियर, या लिसन, है ना, द हर्ट साउंड हियर with the help of
an instrument the heart sorry यहाँ पे छूट गया है, यहाँ पे हमें लिखना होगा the heart sound here with the help of an instrument called, बताओ, स्टेथोस्कोप ही ना, स्टेथोस्कोप में ही हम हार्ट बीट मेजर करते हैं। ओके, चलिए, तो ये क्लियर है। ठीक है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ईसीजी जिसको हम कह सकते हैं। ईसीजी या इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम है क्या? तो आपको एक बार बताया था कि जब भी कभी कोई हॉस्पिटल में जाता है, फिल्मों में आप देखते हो, तो इस तरह का जो स्ट्रक्चर है वो आपको दिखाई देने लगता है। तो इस तरह का जो चीज आप देखते हो एक कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर में, एक्चुअली ये रीडिंग है कि आपका हार्ट बीट सही चल रहा है कि नहीं। एक्चुअली में ये जो रिप्रेजेंटेशन है, दिस इज कॉल्ड द इलेक्ट्रोकार्डियल। ये जो इलेक्ट्रोकार्डियल जो एक तरह से आपका जो हार्ट बीट जो चल रहा है उसके अनुसार से वो एक तरह से ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। तो इसको कहते हैं आप ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बोलते हैं, ठीक है। तो इसको हम डिफाइन कैसे करेंगे? तो कह सकते हैं द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन of electrical potential, है ना, the graphical representation of electrical potential produced by cardiac impulse during its origin at a node, ट्रांसमिशन, इसका ट्रांसमिशन भी होता है, ट्रांसमिशन टू AV नोड, है ना, ट्रांसमिशन टू AV नोड एंड Purkinje fibers. The graphical representation of electrical potential produced by cardiac impulse during its origin at AC node and transmission to AV node and Purkinje fibers called ECG, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन एक्चुअली कहलाता है ECG, ठीक है। अब ये जो ECG है उसको सबसे पहले किसने रिप्रेजेंट किया हुआ है ना, किसने रिप्रेजेंट किया हुआ है? देख सकते हैं यहाँ पे, फर्स्ट ECG was taken by बॉलर, साइंटिस्ट का नाम है बॉलर, ठीक है, टेकन बाय बॉलर। कब देखा है? तो 1887 में सबसे पहले जो है दिया गया था बॉलर के थ्रू। इसके बाद जो एक्चुअली कहा गया है फादर ऑफ इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, है ना, तो द फादर ऑफ
कार्डियोग्राफी, द फादर ऑफ इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, है ना। द फादर ऑफ इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी कौन है भाई? तो ये कहा गया इथोवेन, एक साइंटिस्ट है, एक नाम है उनका इथोवेन। इथोवेन, ठीक है, इथोवेन, ठीक है। इन्होंने कब एम्प्लॉय किया था? तो लगभग 1903 में, आई थिंक सो, है ना, 1903 में, ठीक है। चलिए अब थोड़ा समझते हैं कॉमन कुछ बातें इस पे क्या होता है। जो ECG हैज वेव, है ना, 5 वेव्स और डिफ्लेशन, डिफ्लेशन कौन कौन होता है? 5 वेव और डिफ्लेशन जो होता है कौन कौन होता है? कौन कौन होता है? P, Q, R, S एंड T वेव, ठीक है। चलिए इसको पहले समझते हैं। एनी प्रॉब्लम? आपने नोट कर लिया? नो सर। ठीक है। तो इनिशियली क्या होता है कि 5 वेव जो है वो बिगिनिंग में क्या बनाता है? तो स्ट्रेट लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन बनाता है। उस हॉरिजॉन्टल लाइन को कहते हैं बेस लाइन। तो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, दिस इज द बेस लाइन, ठीक है। इस हॉरिजॉन्टल लाइन को क्या कहोगे? बेस लाइन कहते हैं। इसको आप बना दीजिए इस तरह से, ऐसे करके, बेस लाइन, ठीक है। अब ये जो बेस लाइन बनाया आपने, इसको लिख भी सकते हो कि ये बेस लाइन है, बेस लाइन, ठीक है। अब ध्यान देते हैं कि जब शुरुआत होता है, कार्डियक इंपल्स शुरू हो जाएगा, तो शुरू होने के बाद क्या होता है? तो ये जो बेस लाइन है इसमें डिफ्लेशन होना शुरू हो जाता है। इसमें डिफ्लेशन कैसे होगा? तो इस डिफ्लेशन को समझते हैं इस तरह से। ये जो डिफ्लेशन है वो इस तरह से उठता है, ऐसे करके, ये डिफ्लेशन इस तरह से उठता है, ठीक है, और इस तरह से चलता है हल्का सा नीचे की ओर, ठीक है। डिफ्लेशन थोड़ा क्या होगा? ये डिफ्लेशन ऊपर से शुरू होगा और ये थोड़ा नीचे की ओर जाएगा, और फिर डिफ्लेशन जो है ये डिफ्लेशन ऊपर की ओर जाना शुरू करेगा, ठीक है। कहाँ जाएगा? डिफ्लेशन ऊपर की ओर जाएगा इस तरह से, और ये सीधा फिर नीचे ड्रैग करता है। ये जो है ये सीधा नीचे की ओर ड्रैग करता है, ये, और थोड़ा नीचे, ज्यादा नीचे ये आ जाता है बेस लाइन, और यहाँ से फिर शुरुआत होती है फिर से ऊपर, अपर डिफ्लेशन शुरू हो जाएगा यहाँ से ऐसे, है ना, और इस प्रकार से ये डिफ्लेशन जो है फिर बड़ा सा डिफ्लेशन लेगा, इस तरह से बड़ा सा डिफ्लेशन लेगा कंटिन्यूअसली, और फिर ये कुछ समय तक इस तरह से आगे, और फिर ये डिफ्लेशन शुरू करेगा, स्मॉल डिफ्लेशन, है ना, और फिर ये यहाँ से फिर से जो है ये डिफ्लेशन, और फिर बेसलाइन नीचे की ओर, बेसलाइन से नीचे आएगा, और फिर से डिफ्लेशन यहाँ पे शुरू करेगा इस तरह से, और फिर लार्ज डिफ्लेशन के साथ ये समाप्त हो जाएगा, है ना। तो ये जो आपको मिला है, ये अब ये बेस लाइन चूंकि अब हॉरिजॉन्टल नहीं रहा, तो इस तरह से ये आपको एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के रूप में दिखा रहा है ना। इस तरह से ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के रूप में आपको दिखा रहा है। एंड दीज ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जो आप देखते हो कंप्यूटर स्क्रीन पे, आप देखते हो, इसी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को क्या कह देते हैं? ECG बोलते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बोलते हैं। आई बात समझ में? इस तरह से आपने देखा है, लेकिन बड़े ध्यान से देखने पर ऐसा दिखेगा, किसी का रिपोर्ट अगर देखेंगे ECG का तब आपको ऐसा दिखेगा, ठीक है। तो ये बेस लाइन जो था वो, इसको ध्यान में रखना है। अब देखो, ये जो आपका है, इस वेव को आप कहते हैं P वेव, ठीक है।
और ये जो वेव है इसको कहते हैं क्यू वेव, और ये ऊपर जो गया इसको आर और नीचे आया इसको एस बोलते हैं, और इस तरह से इसको बोलते हैं टी। नाउ अगेन स्टार्ट होता है पी वेव, क्यू वेव, आर वेव, एस वेव एंड टी वेव। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारे पास कितने वेव हो गए? 5 वेव। यानी एक जो आपका है ये देखो ना, एक सिंगल देखो ना, तो इसको आप देखोगे तो ये अलग देखो, ये अलग देखो, तो आपको क्या मिलता है? 5 वेव मिलते हैं। अभी जो 5 वेव मिल रहा है ना, इसमें कौन है? पी क्यू आर एस टी। तो कौन क्या काम करता है उसको समझना है, और किसको क्या कहते हैं उसको समझना थोड़ा सा। तो यहाँ पे नोटिफाई कर लेते हैं, है ना, कि द वेव, ऐसे करके लिख दो, है ना, पी आर टी वेव, पी आर टी वेव लोकेटेड above, located above the baseline, located above the baseline called पॉजिटिव वेव। क्या बोलते हैं? ऊपर रहता है उसको पॉजिटिव वेव्स बोलते हैं। दूसरी बात मैं कर देता हूं, अब कौन रह गया? तो क्यू एस वेव, क्यू एस वेव लोकेटेड बिलो बेसलाइन, below the baseline, below the baseline called नेगेटिव वेव। ये है पॉजिटिव वेव और ये है नेगेटिव वेव। ठीक है, अब किसका कौन क्या काम करता है उसको समझना है। ठीक है ना, है ना। जैसे शुरुआत में जो हॉरिजॉन्टल लाइन था वो आइसोपोटेंशियल है। अब ये पूरी की पूरी जो डिफ्लेक्शन वाली लाइन आपको दिख रही है ये एक्शन पोटेंशियल में आ गया। क्या हो गया? एक्शन पोटेंशियल इसको बोलते हैं, यानी एक्शन पोटेंशियल की बात करोगे। ठीक है, उस समय क्या था? रेस्टिंग पोटेंशियल में था, और ये क्या हो गया? एक्शन पोटेंशियल में आ गया, यानी अब वर्क हो रहा है, आपका हार्ट जो है चलना शुरू हो गया है ना, हार्ट बीट आपका चलना शुरू हो गया है। ठीक है, तो कौन वेव क्या करता है उसको समझिए थोड़ा सा, किस वेव का क्या मतलब है उसको समझना है। यहाँ पे आपको सीख जाओगे कि आप ये काम कैसे कर रहा होता है। ठीक है, चलिए ध्यान देते हैं, समझते हैं। तो बारी बारी से रिप्रेजेंटेशन, कौन सा वेव क्या रिप्रेजेंट करता है? पी वेव, है ना, पी वेव की बात मैं कर रहा हूँ। पी वेव क्या रिप्रेजेंट कर रहा है उसको समझना है। ठीक है, पी वेव क्या रिप्रेजेंट कर रहा है उसको समझना है। ठीक है, तो पी वेव रिप्रेजेंट, पी वेव रिप्रेजेंट इनिशिएशन, initiation of cardiac impulse from SA node। क्या समझा? P wave represent initiation of cardiac impulse from SA node। ऐसे नोट। SA node से cardiac impulse का शुरुआत जो है वो P wave दिखाता है। अब ध्यान देंगे, PQ waves represent a spreading, PQ wave represent atrial contraction, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन मतलब ऑरिकुलर कॉन्ट्रैक्शन की बात हो गई है। और एक पीक्यू वेव मतलब ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ऑरिकुलर कॉन्ट्रैक्शन को, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, या दूसरे तरीके से कह रहे हो कि पीक्यू वेव रिप्रेजेंट करता है स्प्रेडिंग ऑफ कार्डियक इंपल्स टू ऑल ऑरिकुलर बॉल, सारे ऑरिकुलर बॉल पे। तो सारे ऑरिकुलर बॉल पे पहुंच जाएगा तो क्या होगा? एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन ही होगा। ठीक है, अब दूसरा,
ठीक है, हर्ट अच्छी तरह से आपको ध्यान में है, एनी प्रॉब्लम? तो आगे समझ जाओगे आप। क्यू आर वेव represent QR waves represent a spreading of cardiac impulse from A से node to AB node, A से node to AB node। आई बात समझ में? QR क्या शो कर रहा है? यस। स्प्रेडिंग ऑफ कार्डियक इंपल्स फ्रॉम AC node टू AB node। ठीक है, फिगर एक बनाएंगे, ठीक है, उसको फिर दिखा देंगे कैसे क्या हो रहा है जो। ठीक है, समझना बात को। अब इसके बाद देखते हैं क्या होता है जो, तो ये नीचे में मिटा दूं। ठीक है, अब आगे, अब बचा क्या, तो समझना है। RS वेव represent a spreading of cardiac impulse from AV node to वेंट्रिकुलर वॉल पे पहुंच जाएगा। ठीक है, वेंट्रिकुलर वॉल पे पहुंच जाएगा। अब क्या है, क्या शो करता है? ST waves represent ventricular contraction। जब पहुंच गया तो क्या होगा? वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगा। आई बात समझ में? और इसके साथ साथ एंडिंग ऑफ द टी वेव ये रिप्रेजेंट करता है ना, इनिशिएशन ऑफ द नेक्स्ट, है ना, फिर से नेक्स्ट जो है शुरू होगा, यानी फिर से क्या होगा? रीपोलराइजेशन होगा, क्योंकि जब डिप्लेट होता है तो डीपोलराइज हो जाता है। पोलराइज एंड डीपोलराइज का मतलब क्या होता है? जब हर्ट अपनी स्थिति में है, ठीक है, तो उसको कहते हैं कि वो पोलराइज्ड है। अब वो क्या हुआ? कॉन्ट्रैक्शन में आ गया, यानी सिकुड़ रहा है, तो उसको हम कहते क्या है कि वो डीपोलराइज हो गया, फिर से फैल गया, फिर से रीपोलराइज हो गया। तो पोलराइजेशन एंड डीपोलराइजेशन होता रहता है कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन के साथ। ठीक है, तो ये हो गया कंप्लीट। अब ये चीजें दिखना कैसे है, समझना कैसे है, हर्ट के अनुसार से कैसे समझ सकते हैं, है ना, हर्ट में कैसे समझ सकते हैं इन चीजों को, तो इसको हम देखेंगे अगर इस तरह से कि कैसे हुआ ये। तो इस तरह से नॉर्मली अगर हम हर्ट का एक बना देते हैं ऐसे ही रफली स्ट्रक्चर इस तरह का, है ना, तो इससे ये पता चल जाएगा कि यहाँ पर जो आपका एवी क्या है, ऐसे नोड है, इसने क्या किया है, ये जनरेट किया हुआ है। तो ये जनरेट किया हुआ है तो क्या हुआ? पी वेव। ठीक है, पी वेव रिप्रेजेंट कर रहा है इनिशिएशन, तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे पी वेव रिप्रेजेंट कर रहा है। अब यहाँ पर से क्या होता है कि अगर ये आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन हो गया तो इधर हम दिखा देंगे क्या? क्यों दिखा देंगे? जब स्प्रेड कर गया तो, है ना, क्यों दिखा देंगे? इसके साथ अगर देखते हो यहाँ पे अगर देखते हैं आप, तो क्या होता है? कौन सा वेव है ना, कौन सा वेव है? तो क्यू आर वेव रिप्रेजेंट कर रहा है स्प्रेडिंग ऑफ कार्डियक इंपल्स। तो ये जो वेव है, ये वेव यहाँ तक आ गया, ये वेव जो है यहाँ तक चला जाएगा, है ना, क्यू आर वेव हो जाता है, यानी यहाँ पे आर रिप्रेजेंट हो रहा है।
आर रिप्रेजेंट हो रहा है, ठीक है, आर वेव है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ से आगे क्या होता है, तो इसके बाद स्प्रेडिंग कर रहे हैं, स्प्रेडिंग कर रहे हैं, स्प्रेडिंग यानी फैल रहा है, तो पूरे वेंट्रिकुलर वॉल पे फैलना, ये वेंट्रिकुलर वॉल पे फैल रहा है, आरएस तो वेव। वेंट्रिकुलर वॉल पे जब ये फैल गया तो ये हो जाएगा एस वेव हो जाएगा, आर एस वेव हो जाएगा। और इसके बाद इसके कॉन्ट्रैक्शन को अगर दिखा रहा है, कॉन्ट्रैक्शन अगर इसका हो रहा है ना, तो इसके कॉन्ट्रैक्शन को दिखा रहा है तो वो क्या हो जाएगा, टी वेव हो जाएगा, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन को दिखाएगा तो क्या हो जाएगा, टी वेव हो जाएगा इस तरह टी से, वेव। तो ये कंप्लीट टी वेव हो गया। तो ऐसे करके ये शो करता है ना, और इस तरह से इसमें ये प्रोसेस चलता रहता है और आपका मशीन जो है वो रीड करता है और इस तरह से ये कंप्यूटर स्क्रीन पे ग्राफिक डालता है इस तरह का, ठीक है, दिख रहा है ये जो इस तरह का ग्राफिक है, दिस इज द इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, क्लियर है। यस। चलिए अब हम कह सकते हैं कि मशीन, जिस मशीन से इसको रिप्रेजेंट किया गया उसको क्या कहेंगे, बोलो क्या कहेंगे उसको, द इंस्ट्रूमेंट, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। हाँ द इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, द इंस्ट्रूमेंट एम्प्लॉयड फॉर, एम्प्लॉयड है ना, द इंस्ट्रूमेंट विच एम्प्लॉयड फॉर ECG, employed for ECG is called electrocardiograph, electrocardiograph। इसको हम लोग एक और नाम देते हैं EKG, ECG इसको ही बोलते हैं, है ना, ECG बोलते हैं और EKG भी बोलते हैं, ECG या EKG, ठीक है। एनी प्रॉब्लम, आई बात समझ में? नो सर। तो ये हो गया ECG आपका और कंप्लीट, हो गया ECG हो गया कंप्लीट।